I am writing a question in the chat box. Let me see who can answer this question. सर वर्किंग वाला है या नहीं? नहीं है। चलिए अच्छा सर क्वेश्चन दो। सर नहीं आ रहा क्वेश्चन। अच्छा आ गया। What is the main reason of माइक म्यूट। बस अपना अनुभव माइक म्यूट। मैम जल्दी कराओ जल्दी कराओ जल्दी कराओ, चैप्टर शुरू करना है। ओके, क्लास 7th and this is science chapter 8. Class 7th science chapter 8, windstorm cyclones. बहुत आसान चैप्टर है। अब once I explain the phenomenon to you, सर क्या मेरे को थोड़ा मेरे को थोड़ा अच्छा आंसर लिख। तुम थोड़ा गूगल का चीटिंग करना। सर मैं गूगल से नहीं करूंगा सर, अगर मैं ऑनेस्ट आपको बताया ना सर, अभी गड़बड़ होती बताया तो। हाँ ना, क्रोम से करना। गुड इवनिंग सर। अरे अभी नहीं भेजा। वधिया गुड इवनिंग। वधिया मैंने क्वेश्चन लिखा है, इसका आंसर दो फटाफट मेरे को। चैट बॉक्स में क्वेश्चन है। आई एम गोइंग टू क्लैप फॉर द पर्सन हु हैज गॉट द बेस्ट आंसर। गो अहेड। मैम रुक जाइए, बस रुक जाइए। सर मैं जो आपने भेजा ना उससे पहले। ठीक है ठीक है ठीक है, देख रहा हूँ। ओके अभी चुप हो जाओ सब लोग, मैं देख रहा हूँ सबका आंसर। some are okay, some are caused, Rishit राघव बोल रहा है, some are caused because of earthquake in ocean. हट बेकार, गलत। because they are cutting trees and गलत आंसर sir, because sun rays of different parts of earth and the clapping will be done for नियति का भी तकरीबन ठीक है, but number one best answer अधिराज अलावत, second best नियति। Thanks. Okay guys, now listen to me please. साइड्स क्या होता है? Everything देखो, अभी अनुभव शुक्ला तुम्हारी गाड़ी में, एक मिनट अनुभव शुक्ला तुम्हारी गाड़ी में एसी चलेगा या हीटर चलेगा, इसका डिसीजन तुम नहीं लेते, इसका डिसीजन अर्थ से 15 करोड़ किलोमीटर दूर सन लेता है सर। एक सेलेस्टियल बॉडी सन लेती है। यस सर। ठीक है जी, उसकी क्या पोजीशन है अर्थ के हिसाब से वो डिसाइड करता है। ठीक है, यस सर। कैमरा ऑन, सबका कैमरा ऑन चाहिए मेरे को। Yes, तो sir, दोस्तों what happens is now the sun is there and our earth is there, and earth is not only spherical, it is tilted. Mute भाई, किसका डिस्टरबेंस कर, कौन डिस्टरबेंस कर रहा है? अनुभव सर। अनुभव सर वो अपना एसी बंद कर रहे हैं क्योंकि okay, now so there is a sun which is hot, extremely hot, and it is putting its what do you call rays to the earth, and और सब बाकी सब में रेडिएशन एनर्जी जा रही है। सो होता क्या है, लेट्स टेक दिस सन को यहां ले लो और हमारी अर्थ इसके चारों तरफ चक्कर काट रही है और अर्थ टिल्टेड भी है, इसको भी हम समझ चुके हैं ऐसे। तो जब सन की रेज यहां पर, अच्छा ये इक्वेटर है, इक्वेटर को अलग लाइन से खींचता हूं। ये इक्वेटर, यहां पे आपका इक्वेटर है, ये ऊपर वाला है कैंसर और ये कैप्रिकॉर्न। ये इक्वेटर है, ये कैंसर और कैप्रिकॉर्न। ये इक्वेटर है, कैंसर एंड कैप्रिकॉर्न, इक्वेटर कैंसर कैप्रिकॉर्न। तो देखो यहाँ जो सदर्न हेमिस्फीयर है, साउथ पे ज्यादा पड़ रही है तो साउथ के लिए गर्मी होगी, यहाँ नॉर्थ पे ज्यादा पड़ रही है तो नॉर्थ के लिए गर्मी होगी, यहाँ बराबर पड़ रही है। तो ये तो हम पढ़ चुके हैं, सीजन्स वाले में पढ़ चुके हैं, क्लाइमेट उसमें पढ़ चुके हैं, वेदर एंड क्लाइमेट। आज जो बात हो रही है वो थोड़ी सी अलग है। वो क्या बात हो रही है कि जब सन की लाइट अर्थ पे पड़ती है, सपोज करो मैं सन को यहां बना दूं, तो दोस्तों ये इक्वेटर है। अब फॉर एग्जाम्पल आई टेक एग्जाम्पल, नाउ सी आई एम गोइंग टू पुट सम लाइट ऑन द बोर्ड,
नाउ इफ यू सी बोर्ड का अगर ये सपोज ये अर्थ है, ये अर्थ, राइट, ये अर्थ, और यहाँ सन की लाइट आ रही, तो यू विल सी इफ द इक्वेटर इज ऑन, सन इज ऑन द इक्वेटर, देन द मैक्सिमम लाइट एंड द मैक्सिमम हीट इज इन दिस एरिया। ये बाकी के जो कॉर्नर्स हैं ऊपर, ये थोड़ी ठंड है, इनमें कम लाइट आएगी। तो लाइट की ये कैरेक्टरिस्टिक्स है कि जहां भी लाइट डायरेक्ट पड़ती है सनलाइट, वो सबसे हॉट होता है, और जहां स्लांटिंग यानी टेढ़ी पड़ती है वो सबसे ठंडा होता है। तो होता क्या है, इक्वेटर सबसे गर्म है, हॉट है, एंड पोल्स जो है कोल्ड है, कोल्डेस्ट है। तुम बोलोगे सर इससे क्या फर्क पड़ता है, जहां के गर्म है ठंडा ठंडा, हम क्या करें भाई, हमें करना पड़ेगा, कैसे करना पड़ेगा कि सपोज करो अर्थ का इक्वेटर पे बड़ा हॉट होगा मामला, तो यहाँ का वाटर भी हॉट है और यहाँ की एयर भी हॉट है। और हमने ये देखा है कि जब भी कोई चीज गर्म होती है, सपोज करो आप हॉट एयर बैलून कितने लोगों ने देखा है, हॉट एयर बैलून ऐसा होता है, हॉट एयर बैलून के अंदर यहाँ आग लगती रहती है और ये एयर को गर्म करता रहता है, क्योंकि एयर गर्म होकर लाइट हो जाती है तो एयर ऊपर की तरफ भागती है। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट सबको पता है ना भाई, कि जिससे जब हम किसी चीज को गर्म करते हैं तो लाइट हो जाती है और ऊपर की तरफ भागती है। ठीक, तो जहां जहां एयर और वाटर हॉट होंगे, एयर हॉट होगी, यहाँ की एयर ऊपर चली जाएगी, और जब यहाँ की एयर ऊपर चली जाएगी तो यहाँ की ठंडी जो हवा है ना, उसकी जगह लेने के लिए यहाँ घुसेगी, और इसी की वजह से विंड्स ब्लो करती है। हमने 6th क्लास में पढ़ा था कि जब रणवीर सिंह अपना उसने जो फ्लैट ले रखा है, बीच फेसिंग साइड पे खड़ा रहता है और यहाँ पे सी है, तो उसको बढ़िया ठंडी हवा आती है। क्यों आती है, क्योंकि यहाँ पे ये हॉट था इधर, तो यहाँ की पूरी एयर ऊपर चली गई, और समुद्र थोड़ा सा कोल्ड था, समुद्र के पास एयर है तो समुद्र अपनी एयर को यहाँ भेजता है, बोला भाई इधर भागो जल्दी, इधर बढ़िया कम है जगह है। बट इट इज समथिंग लाइक दिस कि एक स्कूल बस के अंदर बहुत सारे बच्चे भरे हुए, तो साइड में दूसरी स्कूल बस आ जाए, इसमें कम बच्चे, तो भरे वाले बच्चे सारे भाग जाएंगे उधर, तब तक कि वहां भी ज्यादा बच्चे ना आए। तो एयर क्या है, विल कीप ऑन फ्लोइंग टुवर्ड्स दिस, एंड दिस सिंस आई कॉल इट सोर्स ब्रीज, तो इट विल कॉल सी ब्रीज। तो रणबीर सिंह को मजा आ रहा है, इधर बैठ के आता है, ठंडी ठंडी हवा खा रहा है। रात को फिर उल्टा हो जाता है, रात को फिर सर यहाँ पे भाई कंडक्शन वाला चलता है ना? हाँ, कंडक्शन नहीं, कंडक्शन तो ऑलरेडी बहुत है, कंडक्शन में कंडक्शन, एक मिनट गाइड, कंडक्शन के अंदर तो दोस्तों पार्टिकल जो होता है मूव नहीं करते, दिस इज नॉट कंडक्शन, दिस इज कन्वेक्शन होता है। और ये वाली जो हीट आ रही है सन की हमारे पास, वो आ रही है रेडिएशन से, रेडिएशन से आ रही है। ठीक है, 3 तरह का हमने हीट का चैप्टर पढ़ा। ओके, सो अच्छा तुम बोलोगे सर ठीक है, अच्छा दूसरी बात क्या है दोस्तों, हमारे सर के ऊपर ना, अच्छा तुम्हें कभी लगता नहीं है कि हमारे सर के ऊपर कोई वेट आ रहा है, पड़ रहा है, लेकिन हमारे सर के ऊपर जो एयर का कॉलम है, और एयर कॉलम इज अराउंड 400 किलोमीटर ऊपर तक है एयर, यहाँ पे तुम बैठे हो, तुम्हारी बत्ती बंद हो जाती कि अगर ये एयर का टेम्परेचर तुम्हें फील होता, कि एयर का प्रेशर कितना होता है, 225 kg प्रेशर है आपके सर पे, हेड पे आपके। तुम बोलोगे सर फील तो नहीं होता, फील घर के अंदर तो नहीं होता होगा, सब जगह होता है, हर जगह होता है। तो तुम बोलोगे सर 225 तो हम खुद नहीं है, उतना क्या उठाएंगे? हाँ, सुनो ना, बात तो सुनो। तो तुम बोलते हो कि सर ये तो फील तो होता नहीं, उसका रीजन है कि हमारी बॉडी के हर हिस्से के अंदर प्रेशर डाल रहा है, हमारे सर का जो लिक्विड है वो बाहर की तरफ प्रेशर डाल रहा है, हमारी बॉडी का जो फ्लूइड है बाहर की तरफ प्रेशर डाल रहा है। तो अर्थ पे तो हम ठीक है, अर्थ पे तो हमें टेंशन नहीं, क्योंकि चारों तरफ से हमारे पे प्रेशर पड़ रहा है, तो हम बड़े खुश मिजाज बैठे हैं। लेकिन अगर आप स्पेस में जाओगे, स्पेस में तो देयर इज नो प्रेशर, और आप जा रहे हो स्पेस में, और आपने कुछ और ही पहन रखा है, स्पेस सूट नहीं डाल रखा आपने, या डाला भी था तो वहां जाकर तुमने फेंक दिया, यहाँ कौन सा देख रहा है, सर कोई टीचर थोड़ी है, सर थोड़ी है, फेंक दे निकाल के, मैं आराम से घूमूं, जैसे मास्क ले बोलते हैं, मास्क निकाल के फेंक दे, तो भाई निकाल दिया आपने। मैं दोस्तों क्या होगा, तुम्हारे शरीर की जो बॉडी का जो ब्लड है ना, हमारी पूरी बॉडी फट जाएगी, ये पूरा फट जाएगा, आंखों से भी ब्लड निकलेगा, माउथ से भी ब्लड निकलेगा, नोज से भी, हर तरफ से ब्लड ही ब्लड निकल जाएगा, क्योंकि जो प्रेशर था, प्रेशर तो है नहीं, जो कि प्रेशर इक्वल हो रखा था आपकी बॉडी के अंदर का। ओए
अंदर का और बाहर का प्रेशर जो था फ्रीज नहीं होगी। हाँ, फ्रीज तो हो ही जाएगी टेम्परेचर। इसलिए सारे के सारे जितने भी स्पेस में जाते हैं लोग एस्ट्रोनॉट्स, वो पूरा हेड, उसको प्रेशराइज सूट बोलते हैं, दे वियर ए प्रेशराइज सूट। वहां आर्टिफिशियल प्रेशर क्रिएट किया जाता है। ओके, तो ये तो बात होगी हमारे, क्योंकि हमें क्यों इतना एयर लग रहा है। अच्छा, इसका एयर का हमें फायदा क्या होता है? एयर का फायदा यार ये है कि जब विंड चलती है एक जगह से दूसरी जगह, एक तो हमें अच्छी फीलिंग आती है, बहुत सारे पॉलिनेशन होता है प्लांट्स प्लूंट का, उसमें एयर का बड़ा काम है। एयर से इलेक्ट्रिसिटी भी बनने लगी है आजकल। अगर एयर नहीं चलेगी, विंड नहीं चलेगी, तो इलेक्ट्रिसिटी नहीं बनेगी। उसके अलावा वेदर जो है, विंडमिल। हाँ, विंड मिल। इसके अलावा जो हमारा वेदर है उसको भी हमारी विंड इफेक्ट करती है, क्योंकि विंड जब जलती है अपने साथ, जैसे हमने क्लाइमेट वाले चैप्टर में पढ़ा था कि हमारी अर्थ जो, ये जो हमारे यहाँ मानसून आता है, तो ये जो विंड आती है इधर से पानी लेके आती है। तो अगर ये विंड नहीं चलेगी तो हमारे यहाँ पानी लेके कौन आएगा? देश में सूखा पड़ जाएगा, विल बी इन ए सिचुएशन ऑफ ड्रॉट, और सब कुछ मर जाएगा, सब लोग भूखे मर जाएंगे अगर ये विंड नहीं होगी तो। ठीक, दूसरा सर लाइक इन अरब कंट्रीज लाइक येमन। हाँ, वैसे ही हो जाएगा हमारा। अच्छा, वेदर फोरकास्टिंग में हेल्प करता है हमारी। जहां भी हम प्रेशर देखते हैं, जहां भी लो प्रेशर हो, एलपी बन रहा है, साइंटिस्ट एकदम समझ जाते हैं मेट्रोलॉजिस्ट कि एलपी का मतलब बैड वेदर है। लो प्रेशर मतलब बैड वेदर। भाई आप कोस्ट पे हो, यहाँ पे सुनो, यहाँ पे आंध्र प्रदेश है, आंध्र प्रदेश या एपी है, एपी के अंदर कोई लो प्रेशर का एरिया बन गया एलपी, तो होगा क्या दोस्तों? जैसे ही एलपी बनेगा, यहाँ समुद्र की जो हाई प्रेशर से विंड है वो इधर आएंगी और ये तूफान बन जाएगा। ये अपने आप में एक तूफान, अलग अलग नाम रखे हुए स्टॉर्म्स के, स्टॉर्म बन जाएगा। ओके, तो ये तो मैंने तुम्हें बता दिया कि विंड क्या है, विंड की बात हो गई, स्टॉर्म की भी बात होगी। तुम बोलोगे सर स्टॉर्म और विंड में क्या फर्क है? जब विंड हाई स्पीड पे चलती है और अपने साथ पानी उठाते हुए चलती है और आके उसको पटक देती है समुद्र के किनारे या फिर समुद्र के अंदर किसी जहाज के ऊपर, तो उसको तूफान बोलते हैं, समुद्री तूफान या सी स्टॉर्म। और सुनामी अलग चीज है, सुनामी तो कंफ्यूज मत करो यार, जो मैं बता रहा हूं एग्जैक्टली याद रखना, एक एक वर्ड, कोई भी वर्ड आउट ऑफ प्लेस यूज मत करना। देन अच्छा, हाई स्पीड विंड्स की मैं बता दिया, जब भी हाई स्पीड विंड चलती है तो वहां लो प्रेशर एरिया क्रिएट करती है। दूसरी बात, एयर को हीट करते हैं तो गर्म होती है, ऊपर की तरफ चलती है। इसकी वजह से रणवीर सिंह जो है अपना मजा ले रहा है फ्लैट में खड़े होकर, क्यों? तो लैंड की एयर तो चली गई, अब समुद्र से ठंडी ठंडी हवा आ रही है। दोस्तों, एक विंड करंट वाला पॉइंट मैं समझाना चाह रहा हूं तुम लोगों को। ओके, इसको मैं थोड़े दूसरे डायग्राम, अब तक की उसमें कोई डाउट हो तो बताओ। अब तक जो फिनोमेना तो मैंने समझाया क्या? नो सर। मैंने बोला कि सन जो 15 करोड़ किलोमीटर पे है तुमसे, वो डिसाइड करता है तुम्हारी कार में हीटर चलेगा कि कूलर चलेगा, एसी चलेगा। ठीक, वो डिसाइड कर रहा है। कैसे डिसाइड कर रहा है? सन की जो लाइट होती है इक्वेटर पर डायरेक्टली पड़ रही है, इक्वेटर सबसे ज्यादा गर्म है, बाकी ठंड है। इसके अलावा अलग अलग सीजन्स होते हैं बिकॉज ऑफ द 4 डिफरेंट पोजीशंस। देन हमने देखा कि जब भी हम जो हॉट एयर होती है वो ऊपर की तरफ उठती है, जैसे हॉट एयर बलून का हमने एग्जांपल लिया, हॉट एयर बलून, कोल्ड एयर नीचे की तरफ, कोल्ड नीचे की तरफ आती है, हॉट जो है वो लाइटर होती है कोल्ड से। हाँ, ठीक है। अरे ओके, जो हीट जो ऊपर उठती है हीट, जो गर्म हवा, उसको कन्वेक्शन की प्रोसेस बोलते हैं। सी बेस दिखा दिया, रणवीर सिंह एंजॉय कर रहा है इधर, एलपी बता दिया, ये बता दिया प्रेशर हमारे ऊपर पड़ रहा है लेकिन हमारी बॉडी का फ्लूइड इसको कर रहा है। इट इज समथिंग लाइक दिस कि एयर आपके ऊपर प्रेशर आ रही है ऐसे करके और आप ऐसे डाल रहे हो, तो ये इधर से दबा रहा है, ये इधर से दबा रहा है, बराबर है, कुछ नहीं हो रहा, किसी कोई फर्क नहीं पड़ रहा, जो दबा दोनों का प्रेशर बराबर है। लेकिन अगर स्पेस में जाके बिना स्पेस सूट के हम जाएंगे, हमारी बॉडी फट जाएगी पूरी, खून निकलने लगा चारों तरफ से। एंड सर खून भी ऐसे लाइक तैरता रहेगा। कहाँ पे तैरेगा? तैरेगा थोड़ी ना, फ्रीज होके रहेगा। एक से एक जायका लेता है सिद्धार्थ। सर मतलब एक टाइप से रुका रहेगा एक जगह, लाइक जैसे स्पेस में हो जाता है। अरे स्पेस में कोई रुकता थोड़ी एक जगह, स्पेस में तो हर चीज मूव करती रहती है हमेशा, क्योंकि वहाँ रोकने वाला कोई है नहीं आपको, वहां तो कोई आपको फ्रिक्शन है ही नहीं, फ्रिक्शन नाम की चीज नहीं वहाँ पे किसी उंगली लगा दो, एक चीज चली तो चलती जाएगी। वहाँ पे स्पेस में तो स्पेस में ऐसा है कि कोई मरियल से मरियल आदमी भी किसी तगड़े आदमी को थप्पड़ मार देगा ना, तो वो थप्पड़ लग के वो तगड़ा आदमी उड़ता हुआ चला जाएगा बहुत दूर तक। सर वो कह रहा है कि मतलब स्पेस में अगर ऐसा हो गया तो ब्लड उड़ता रहेगा भाई।
सर स्पेस में खो जाना सर इतना डेंजरस है सर, वो ज्यादा से ज्यादा बंदा बिना खाए पिए मर जाएगा वहाँ पे। हाँ, तुम्हारा लास्ट तो ट्रिप सर कैसा रहा अगर स्पेस स्पेस का? में इतना डेंजरस है तो तुम स्पेस हाँ, में क्या कर श्रेष्ठ रहे का, हैं अभी? श्रेष्ठ तुम्हारा ट्रिप कैसा रहा सर लास्ट वाला? श्रेयस तो अभी भी है। अभी आया आपका, सर मतलब अभी अभी तो अभी सर अभी लौटा भी ही है? सर ये है। बैकग्राउंड लगा हुआ है। सिर्फ मैं अभी स्पेस में सबसे अभी खतरनाक स्पेस होता है, सूट, खुद ही हाँ, स्पेस में घूमे जा रहा है। अभी स्पेस सूट उतारा ही उतारा है, धुलने के लिए भेजा है, धोबी को दिया सर ये बैकग्राउंड लगा हुआ है बस और कुछ नहीं। क्लास करने बैठा है। है। ओके दोस्तों, अब देखो बड़ी मजेदार बात बताता हूँ। तो ये विंड करंट्स होती हैं, और उसको देखो पहले जमाने में तुम्हें पता होगा, ये चीज इतनी कनेक्टेड है ना, मेरा मन करता है तुम लोग सब कुछ बता दूं। देखो भाई, ऐसा था पुराने जमाने में भी हमारे कंट्री के अंदर, मैं अभी कल परसों गया ना वहाँ पे, कल हम लोग, हाँ कल ही गए थे हम लोग, वहाँ पे स्पाइस गार्डन करके है गोवा में, हम गए वहाँ पे, हमने देखा किस तरह से कार्डमोम, हाँ कहाँ? थोड़ी आधे घंटे बाद दे दो, गोवा में। तो कार्डमोम कैसे उगाई जाती है, ठीक है, ब्लैक पेपर, क्लोव, हर चीज उन्होंने दिखाई वहाँ पे, इतनी मजा आ गया भाई से देख के, मैं जो फ्रेश वो लेके आया वहाँ से, फैनी कैसे बनती है, जो एक लिकर बनता है वहाँ पे वो सब। तो होता था इंडिया के अंदर ये सब स्पाइसेस होते थे, और फॉरेन कंट्रीज में जो है, जो यूरोप कंट्रीज हैं उनमें नहीं होते थे। अच्छा ऐसा है, आप मसाला डालो, खाना बड़ा टेस्टी बनता है। तो पुराने जमाने से ही इंडिया से स्पाइस जो था वो पूरे सर यूरोप ट्रेड के लोग, होता है। कंट्री कंट्री चाहते थे ले जाते, यहाँ से जाता था पूरा, ठीक है। बाद में फिर शिप से जाने लग गया था, क्योंकि यहाँ टर्की कंट्री है, यहाँ पे जो राजा था उसने मना कर दिया कि यहाँ से कोई नहीं जाता, सर तो लोगों ने इंडिया फिर सर स्पाइसेस के लिए पहले पहुंच जाना चाहता नए रास्ते खोल, नए रास्ते खोल, ठीक है। अब नए रास्ते खोजे जो उन्होंने खोज की, तो उसके अंदर वो शिप यूज करते थे, और शिप को चलाने के लिए कोई मशीन नहीं होती थी, शिप के ऊपर होती थी सेल, ऐसे सेल्स लगी रहती थी, सेल, ठीक है। उसको विंड टक्कर मारती थी और शिप आगे चलता था। जब शिप नहीं होती तो शिप के नीचे अफ्रीका से लाए हुए स्लेव्स को बांध दिया जाता था चेन से, और वो लोग यहाँ बैठ के अपना ओर से चलाते थे, ठीक। और जब या ये फिर थक सर जाते थे मोटर तब, लगा देते थे। मोटर नहीं होती थी मोटर। उस वक्त, मोटर नहीं थी ना उस वक्त, मोटर का इन्वेंशन नहीं हुआ था। ओ अच्छा। तो दोस्तों ये लोग जो, क्योंकि विंड यूज करते थे, विंड यूज करते थे, इसलिए इनको ट्रेड विंड बोलते हैं, ट्रेड विंड। ट्रेड विंड्स बनती कैसे, लेट अस हैव अ लुक एट दिस। सो दिस इज आवर अर्थ, और इक्वेटर बहुत गर्म हो गया है, इक्वेटर समझ लो तप रहा है बिल्कुल। इक्वेटर का जो एयर है बहुत गर्म है, अब क्योंकि एयर गर्म है तो हवा में ऊपर चली जाती है, ऊपर जाती है तो ये ठंडी हो जाती है, इट कूल्स डाउन। तुम बोलोगे सर कूल डाउन हो गई तो इसको नीचे आ जाना चाहिए इधर के इधर ही, नहीं आ सकती। क्यों नहीं आ सकती? क्योंकि नीचे से भी गर्म हवा और आ रही है, खूब दबा के गर्म हवा आ रही है, तो ये क्या करती थी, साइड में चली जाएगी, जब ये जैसी कूल होगी, जैसी ठंडी होगी, ये अपने साइड में खिसक जाएगी। तो जनरली होगा क्या, जो ये विंड इधर आ जाएगी, ये या थोड़ी इधर चली जाएगी, और फिर यहां ठंडी होकर नीचे आ जाएगी। ओके, अब क्योंकि यहाँ की एयर चली गई इधर, तो ये एयर फिर वापस इधर आएगी, तो ऐसे सर्कुलर पैटर्न बन जाते थे, विंड के पैटर्न बन जाते थे। तो विंड पैटर्न अभी मैं दिखाऊंगा तो किस तरह से होते थे, कि जैसे इंडिया है यहाँ पे, तो इंडिया के पास को तो ट्रेड विंड विंड चल रही पैटर्न। है ऐसे करके, और ये लोग इस शिप को यूज कर रहे हैं, इस शिप वाले इसको यूज कर करके ट्रेड अपना एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। तो इस तरह से विंड्स बनती थी। दूसरा क्या होता है, दूसरा एक और सर उसके सर चीज है, टाइम भी लगाना था, पहले पहले से 5 से 6 मिनट हाँ रहते थे। दूसरा क्या रीजन है, दूसरा क्या रीजन, जैसे मैं रणवीर सिंह वाला मामला बताया, लैंड जल्दी हीट हो गई और सी ठंडा है, सी कोल्ड है, तो लैंड की एयर ऊपर चली जाएगी तो सी से लैंड की तरफ आएगी, ऐसे। तो ये लोग यूज करते थे, और रात को ये होता है। तो किसी शिप को अगर आना है लैंड की तरफ, किसी शिप को लैंड की तरफ आना है तो वो दिन में आएगा, तो टू लैंड डे में आएगा। और किसी को रात को शिप को लेके जाना अपने समुद्र से, तो फ्रॉम लैंड कब निकलेगा, रात को निकलेगा, नाइट में, जब यहां से एयर विंड ऐसे बह रही है, निकल जाएगा, फिर बाद में ट्रेड विंड का यूज करेगा। तो मैं तुम्हें एक चार्ट की हेल्प से, जो गूगल मैप के उससे दिखाता हूँ, बड़ी मजेदार बात है। इतनी सारी ट्रेड विंड को यूज किया, बहुत लोगों को टाइम लगा इसको ढूंढने में, हजारों साल तक लोग बिना इंजन के चलते रहे, पर जैसे जैसे ट्रेड विंड उन्होंने ढूंढ ली तो उनके लिए बहुत आसान हो गया। फिर थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर की यात्रा करते थे वो लोग, और स्पाइस से लाखों रुपए कमा के रिच हो जाते थे, इसलिए बोलते हैं रिच मर्चेंट बोलते हैं। ओके, अभी
ट्रेड विंड्स अक्रॉस द वर्ल्ड। ओके, इतने में आ गया। देखो दोस्तों, नाउ सर क्वाइट क्वाइट, आई मीन लेट मी एक्सप्लेन आप व्हाट आई एम बस एक एक्सप्लेनिंग। बार ओए एक मिनट, पहले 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 ये देखो जो मैं समझा रहा हूँ, ये देखो। ओके, सो गाइस यू इफ यू सी ये कैसे, इधर देखो, ये वाला देखो ट्रेड विंड्स। नाउ हमारा कंट्री इंडिया है, इधर से ट्रेड विंड्स ऐसे चल रही है, ठीक, नीचे से ट्रेड विंड्स ऐसे आ रही है। तो करते क्या थे ट्रेडर्स, उनको पता होता था हमें कौन सा वाला ट्रेड विंड में घुसना है, कौन से वाले करंट के अंदर घुसना है। तो दो चीजें होती हैं, एक तो होता है ट्रेड विंड, जो विंड है, उसके अलावा वन मोर थिंग इज देयर विच इज कॉल्ड करंट्स। नाउ करंट का भी ये लोग बहुत यूज करते हैं। अभी हम लोग जैसे जब वहां पे गए, हम वहां पे ना, वहां पे गोवा में गए, तो शाम के टाइम सी जो बहुत ज्यादा रफ था, बहुत तेज तेज वेव्स आ रही थी। तो हुआ क्या, तो जैसे और सर वाटर लेवल भी इंक्रीज हो जाता है रात में, हाँ पता नहीं क्यों। हाँ, तो हुआ क्या, जैसे जैसे ये सी है तो मेरी वाइफ और बच्चे यहाँ खेल रहे थे पानी के अंदर, मैं बाहर खड़ा था, बैग मेरे पास था, तो मैंने बाहर खड़ा था। तो मेरी वाइफ बोलती है थोड़ी देर बाद, और ये यहाँ पहुंच गए, थोड़ी देर बाद ये यहाँ पहुंच गए, मेरे को बोलती है इतनी दूर क्यों खड़े हो तुम। मैंने कहा मैं यहीं कहीं खड़ा हूँ, तुम लोग उधर जा रहे हो, क्योंकि जो सी का पानी का करंट है ना, वो ऐसे था, वो इनको लेके जा रहा था इधर। तो जो लोग सी में गए उनको पता होगा, तुम्हें पता ही नहीं चलता, थोड़ी देर में कहीं से कहीं पहुंच हाँ जाते हैं। सर, सर मैं खुद बहुत उठा तेज के लेके लहर जा आती है। थोड़ी देर में कहीं से कहीं पता, तुम्हें पता नहीं चलता। सर वो वो सॉल्ट की वजह से सर होता जहाँ पे है। वो खेल रहे थे वो सी का सर एज वो है ना? सॉल्ट की वजह से होता है। तो ना सॉल्ट की वजह से नहीं होता है, वो होता है सर वो जहाँ पर खेल रहे थे सर वो सी का एज था ना? सी करंट की वजह से। अच्छा, तो सर बोलोगे अगर सर हम लोग सी, सी में जितना आगे जाते रहते सर लहरें तेज होती रहती है, सर तेज नहीं लहरें तो उल्टा हमें उड़ा के उल्टा ले उल्टा उल्टा, लहरें सबसे ज्यादा बीच यार में। मैं तो बहने यार श्रेयस यार, तू ऐसे एक्सपर्ट मत बन यार, तू बना दूंगा तेरे को एक्सपर्ट, पर तो अभी नहीं तू एक्सपर्ट, सुन ले मेरी बात ध्यान से। तो दोस्तों इक्वेटर का पानी है हॉट, और यहाँ का पानी है कोल्ड। इक्वेटर का पानी क्यों हॉट है, तो वो स्प्रेड आउट करता है, वो वहां से जहां से भागना चाहता हो तो वो इधर की तरफ आएगा, और कोल्ड वाटर इसको भरने के लिए इधर से इधर जाएगा। तो बिकॉज ऑफ दिस दी सी और ओशन करंट्स आर क्रिएटेड, और ये करंट को भी यूज करते हैं। तो ये शिप वाले क्या करते हैं, अपने शिप को ऐसी जगह डालते हैं जहां पानी और विंड मिला के उसको आराम से चले के जाए, बिना किसी मेहनत के। तो मैं तुम्हें दोनों चीजें दिखा रहा हूँ अभी, ट्रेड विंड एंड करंट्स। ओके, सो लेट अस हैव अ लुक। बड़ा इंटरेस्टिंग मामला है ये, मतलब तुम यू विल बी सरप्राइज टू नो कि देखो बिना इंजन के कैसे कितनी दूर दूर तक की यात्रा कर रहे लोग। तो ट्रेड विंड्स हमने देख ली, देखो, सो दीज आर द ट्रेड विंड्स गाइस। नाउ कहां से कहां जाने के लिए इनको सब पता था कहां से कहां। ओके, एंड ओशनिक करंट्स। नाउ लुक एट द ओशनिक करंट्स। ओशनिक करंट भी सबको पता है इनको कि कौन सी करंट कहां से कहां बहती है, कौन सी करंट को यूज करके मेरे को इंडिया से बाहर निकलना है या इंडिया की तरफ आना है, सब पता है। वेस्टर्न ऑस्ट्रेलियन करंट, ईस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट, ये सब करंट जो है दीज गाइज वर यूजिंग, एंड दैट्स हाउ दे वर एबल टू सो गो थाउजेंड्स ऑफ माइल्स विदाउट यूजिंग एनी इंजन। ये डाल देता हूं मैं 7 रिवीजन ग्रुप में डाल रहा हूं मैं, ठीक है, तो सो दैट यू गाइस गेट, ये हो गया, ठीक है दोस्तों। तो विंड अलग चीज है, ट्रेड विंड अलग चीज होती है, और ओशन करंट अलग चीज होती है। ओशन करंट पानी के अंदर होती है और विंड करंट्स एयर के अंदर होती है। ये भी समझा दिया, ये भी हो गया। ओके, अब लास्ट जो पॉइंट है मेरा वो है कि तुम बोलोगे सर ये बनता कैसे, टाइफून थंडरस्टॉर्म बनते कैसे, कुछ तो होता होगा, मतलब कहीं से शुरू तो होते होंगे। तो दोस्तों कैसे होता है सुनो अभी। सपोज करो आप इंडोनेशिया के आसपास कहीं हैं, लक्षद्वीप के पास है, कहीं अंडमान निकोबार के पास, या फिर अंडमान और निकोबार। अंडमान निकोबार आइलैंड्स के पास है कहीं। सपोज को अंडमान निकोबार की बात करो, ऐसे ऐसे है अंडमान निकोबार, अंडमान ऊपर है निकोबार नीचे। या फिर वेलिंगटन। ओके, नाउ सो दोस्तों होगा क्या, यहाँ कोई छोटा सा तुम्हें पता है इंडिया के पास करीब 1200 से ज्यादा आइलैंड है, आइलैंड्स। सपोज कोई छोटा सा आइलैंड है, ये तो हीट आ रही है इसके ऊपर, ये गर्म हो गया, और गर्म होने से इसके ऊपर की जो एयर चली गई बाहर, लेकिन इसके चारों तरफ जो हवा है वो ठंडी है। क्यों? ओशन ठंडा होता है, वाटर ठंडा होता है, तो वाटर कोल्ड है। तो वाटर के पास तो बहुत सारी एयर है,
लेकिन यहाँ की एयर ऊपर चलेगी, तो वाटर की एयर यहाँ पे पुश करना शुरू कर देगी, मूव करना शुरू कर देगी। और जैसे यहाँ की एयर जाएगी तो इसके पीछे की एयर भी आ जाएगी, यहाँ की आएगी तो इसके पीछे, तो यहाँ सारी की सारी एयर ऐसे आनी शुरू कर देगी। वो डायरेक्ट एक लाइन में नहीं आती, वो आके थोड़ा सा घूम जाती है, तो मोर एयर मोर एयर, तो धीरे धीरे आपका एक ऐसा एरिया बनता जाता है जिसके अंदर एयर आती जा रही है, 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 ठीक है। और जैसे जैसे बड़ा एयर विंड आती रहे, साथ में वाटर भी पिकअप करती रहती है यहाँ से, तो मॉइस्चर भी लेके आती है, मॉइस्चर लेके आ रही है, मॉइस्चर लेके आ रही है, बहुत सारी एयर आ रही है, धीरे धीरे एरिया बड़ा हो गया और धीरे धीरे स्टॉर्म बन जाता है। और जितना इसको पानी मिलता है स्टॉर्म उतना ही बड़ा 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 होता है। फिर ये मूव करना शुरू करेगा। अभी सपोज करो ये ओडिशा की तरफ आ रहा है, ओडिशा में बार बार आता है, आंध्र प्रदेश में आता है, आएगा यहाँ पे आके जब जमीन को टच करेगा उसको बोलते हैं लैंडफॉल। अब जमीन पे आने के बाद इसको और कोई वाटर नहीं मिल रहा, तो धीरे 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 ये खत्म हो जाएगा। लेकिन जब ये आता है तो अपने साथ विंड्स लेके आता है, अराउंड 200 किलोमीटर पर आवर की स्पीड। सर बहुत ज्यादा प्रॉपर्टीज का नुकसान भी करवा के जाते हैं। हाँ, और प्रॉपर्टी के अंदर दिक्कत क्या होती है दोस्तों कि ये जैसे ये किसी घर के ऊपर गया तो इसके अंदर हाई प्रेशर का एरिया, घर के नीचे ये ऊपर जो उस पर चल रहा है ये अपना विंड चल रही है, तो विंड की जितनी स्पीड होती है प्रेशर उतना ही कम हो जाता है, स्पीड मोर प्रेशर लेस। तो छत बंदे के घर की छत के ऊपर का जो वो है वो लो प्रेशर है और नीचे वाला हो गया हाई प्रेशर, तो उसकी जो टिन की छत है ना, टिन की छत वो ऊपर चली जाएगी उड़ के। कार लोगों की उसमें यूएसए वगैरह में जब आते हैं टोर्नेडो आते हैं, टोर्नेडो तो तुम बोलोगे सर फर्क क्या है साइक्लोन और टोर्नेडो क्या है? टोर्नेडो जो होता है वो लैंड पे होते हैं जल्दी, सो लैंड टू स्काई। सर साइक्लोन उसमें होता है एटमॉस्फेयर सर में। वो असल में तो टॉर्नेडो तो बादल से बनता है, तो पूरे बादलों से लेकर जमीन तक पूरा टॉर्नेडो ही बना रहता है। नहीं गलत है, बस गलत उल्टा पुल्टा। ओके दोस्तों देखो, एक चीज है साइक्लोन, सर ये एक चीज है एटमॉस्फेयर स्टॉर्म, में बनता है। एक चीज है स्टॉर्म। स्टॉर्म मतलब थोड़ा सा लाइट समझ लो, स्टॉर्म से बड़ा भारी है साइक्लोन। साइक्लोन इज सीवियर सीरियस। ओके, साइक्लोन के भी अलग अलग नाम है, नॉर्मली साइक्लोन बोलते हैं, जो इंडोनेशिया साइड में उसको बोलते हैं टाइफून। टाइफून तो टाइफून जापान के लोग बोलते हैं, और हरिकेन पता नहीं जापान इंडोनेशिया के लोग, एंड हरिकेन बोलते हैं यूएसए की साइड में, ये एशिया साइड में बोलते हैं, ठीक है। एक ही चीज के दो नाम है। लेकिन यूएसए में एक और चीज आती है, वो चीज आती है इसको बोलते हैं टॉर्नेडो। यूएसए में या जहाँ डेजर्ट का एरिया है, डेजर्ट के एरिया में आते हैं। डेजर्ट के एरिया में क्या होता है दोस्तों, फिर वही बात होती है, कोई एरिया थोड़ा सा ज्यादा हॉट और कोल्ड विंड से बनता है। हाँ, ये क्या होता है, ये सपोज कोई ज्यादा हीटअप हो गया, हाई प्रेशर कोई हाँ कोई चीज ज्यादा हीटअप हो गई, उसका एयर चलेगी ऊपर, और आसपास पानी या ठंडा एरिया है, वहां से एयर आनी घुसनी शुरू हो जाती है, तो यहाँ पे फिर वही सिस्टम शुरू हो जाता है। अच्छा, इसको बोलते हैं आई ऑफ द स्टॉर्म, आई ऑफ टाइफून या आई ऑफ। सर इधर बहुत लो प्रेशर होता है, ये लो प्रेशर पे रहता है, बिल्कुल एलपी लो प्रेशर, तभी तो बाकी एयर इसके पास आ रही है, और बाहर का एरिया होता है हाई प्रेशर एचपी। तो इसके अंदर जो होती है चीजें उड़ती रहती है। तो ध्यान रखना, टोर्नेडो जो होता है लैंड बेस्ड होता है, लैंड बेस्ड। चलो आओ बच्चों, समझाने वाली चीजें थी, सारी चीजें समझा दी थोड़ा सा। एक ये 18 सेंचुरी वाला जो कौन मेरे को रिक्वेस्ट कर रहा था, कब है आपका एग्जाम वगैरह, कब है? मैं करा दूंगा 18 सेंचुरी। सर मेरा पहला ही एग्जाम है और 25 को है। 25 को, आज क्या डेट हो गई? सर आज 20। ठीक है, कल इसको खत्म करा के फिर 18 सेंचुरी, क्योंकि वो डिफिकल्ट चैप्टर है, बहुत कंफ्यूज करता है बच्चों को, तो वो समझाऊंगा। बहुत बढ़िया चैप्टर है, लेकिन उसके अंदर तुम्हें शिवाजी के बारे में पता चलेगा, महाराजा रणजीत सिंह के बारे में पता चलेगा, सबके बारे में पता चलेगा। ऑलराइट दोस्तों, मैं कुछ दिखाना चाहता हूँ इससे पहले तो टोर्नेडोज। now look at this very interesting pictures you will see, and these are very scary। एक मूवी है, 2-3 मूवी बनी हुई है हॉलीवुड की, देखने लायक पिक्चर है वो। भाई साहब कभी मौका मिले तो देखना जरूर। बताना, मैं बता देता हूँ, अभी बता। देखो दोस्तों, ये दिस इज कॉल्ड टोर्नेडो। टोर्नेडो कहता है ऐसे घूम के आगे आगे चलता रहता है, पूरा का पूरा सिस्टम मूव करता रहता है, ट्रेवल करता रहता है। 2015 की मूवी थी सैन एंड्रियास। क्या नाम था? सैन एंड्रियास। हॉलीवुड मूवीज बेस्ड ऑन टोर्नेडोज।
हाँ वही होगी। ये आ गया, इनटू द स्टॉर्म आ गया, और सर सैन एंड्रियास भी थी। ट्विस्टर, हाँ ट्विस्टर पिक्चर मेरे को याद है, ट्विस्टर पिक्चर है इसके अंदर, 2015 इसके अंदर टोर्नेडो बेस्ट वाली कौन सी है? सर कोई 13+ बताना। ट्विस्टर मैंने देखी ट्विस्टर, इनटू द स्टॉर्म, दोनों पिक्चर अच्छी हैं। ओके ठीक है, तो ध्यान से कभी देख सकते हो तो पता चल जाएगा क्या चीज। ओके राइट गाइस, लेट्स स्टॉप दैट नाउ। आई होप यू गाइस हैव अंडरस्टूड। लेट्स डू अ लिटिल बिट ऑफ रीडिंग ऑफ नोट्स। 7th, ओके सर नीचे Yes. से स्टार्ट करना। 9th and chapter number 8, chapter number 8। ओके चलो दोस्तों, बहुत अच्छा चैप्टर है, शुरू कर देते हैं। आज क्या नीचे से शुरू करना सर है कि आप ऊपर से आज शुरू करना ऊपर है? से कर दो, पिछली बार नीचे से किया था। अच्छा, पिछली बार बॉटम से किया था, इस बार टॉप से कर देते हैं। Yes, sir. So first one to read would be Adhiraj Ehlawat. Adhiraj Ehlawat, please start reading. Chapter 8, Winds, Storms and Cyclones. Okay, sir. We live windstorms and cyclones. Chapter 8. We live on the earth which is surrounded by air. The layer of air surrounding the earth is called atmosphere. The moving air is called wind. It is formed by the heat of the sun, or it may be said that unequal heating of different parts of the earth forms wind. भाई क्या मैंने बताया, इक्वेटर पे ज्यादा हीटिंग हो रही है, पोल पे कम हीटिंग हो रही है, तो अनइक्वल हीटिंग हो रही है, उसकी वजह से विंड बनती है क्या? Yes, sir. Air exerts pressure. The continuous physical force exerted on an object or against an object when something comes in contact with it is called pressure. Air exerts pressure in different ways under different situations and on all objects and in all directions. Air pressure helps the leaves of trees, banners, or flags to flutter when the wind is blowing. It causes the tires, balloons to inflate. ओके, एक चीज बताना चाह रहा हूं मैं, एयर देखो दोस्तों हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ जाती है। एयर ऑलवेज फ्लोज फ्रॉम हाई प्रेशर टू लो प्रेशर। इसका एक एग्जांपल, आपके पास एक बैलून है और बैलून के अंदर एयर आपने प्रेशर से डाल रखी, भर रखी है अच्छे से, अगर उसको छोड़ दोगे तो बैलून की सारी एयर इमीडिएटली बाहर भागना शुरू कर देगी, बाहर भागी एकदम से, क्योंकि यहाँ हाई प्रेशर है और इधर लो प्रेशर है। अच्छा, दूसरा तुमने देखा होगा कई बार मूवीज में दिखाते हैं कि एक एरोप्लेन जा रहा है, ऊपर कुछ एक्सीडेंट हो गया तो एरोप्लेन में एक छेद हो गया कहीं, एरोप्लेन की सारी एयर बाहर की तरफ भागती है, क्यों? बाहर प्रेशर है ही नहीं, बाहर एयर है ही नहीं, वहां पे 30,000 फीट पे बिल्कुल ही कम एयर है। अंदर तो आप ह्यूमन बीइंग बैठे हुए हैं तो उनको तो एयर प्रेशर पे रखना पड़ेगा, प्रेशराइज चैम्बर रखना पड़ेगा, तो इस वजह से अंदर की हाई प्रेशर बाहर लो प्रेशर पे भागते हैं। तुम लोगों को शायद ये बात ना पता हो, लेकिन जो कार्गो होता है जिसमें आपके सूटकेस वगैरह जाते हैं एरोप्लेन में, उसमें प्रेशर नहीं रखते। क्यों? प्रेशर रखने के लिए बिजली लगती है, इलेक्ट्रिसिटी यूज होती है, तो वहां फर्क नहीं पड़ता, आपका जो सामान है वो सर वहां पे सर ना -40 से लेके -50 डिग्री सेल्सियस होता है, वो तो वहाँ टेम्परेचर बहुत कम होता है। तो कुछ ऐसे सर भले ही सर यहाँ पे जैसे किसी को कनाडा में घुसना है चुपके या अमेरिका में घुसना है तो वो कार्गो में घुस जाते हैं, लेकिन वो ज्यादातर मर जाते हैं वो लोग। अफगानिस्तान का भी कुछ थोड़े दिन पहले किस्सा हुआ था कि कुछ लोग ना, एक एरोप्लेन उड़ रहा था, उसके पहियों में बैठ गए थे जाके। ये सर कहीं गिर भी रहे थे उसकी वजह से। ठीक है, तो ये वहां पे प्रेशर और टेम्परेचर सर वो तो दोनों ही कम होते हैं। एरोप्लेन में टेम्परेचर मेंटेन होता है, इसलिए हम लोग बच जाते हैं। एरोप्लेन में वो जहां पे आप बैठे वो टेम्परेचर मेंटेन होता है। ओके राइट, अधिराज के बाद नेक्स्ट इज अनुभव शुक्ला। अनुभव, कैन यू रीड? यस सर। ऑलराइट, गो अहेड। इंपॉर्टेंस ऑफ एयर प्रेशर। सर एक सेकंड, शेयर। हाँ अब हो गई। हाँ, importance of air pressure. The importance of air pressure can be discussed as following. It creates wind and The difference in atmosphere pressure gives rise to the wind on the अर्थ। अनलाइक आई सेड, अगर विंड नहीं होगी तो रेन भी नहीं आएगी, मानसून भी नहीं आएगा, हम भूखे मर जाएंगे। नेक्स्ट। Yes sir. It influences the weather, air movement. For example, downward or upward movement of air caused due to the difference in pressure creates
cloudy and clear sky. Brings rain or fine weather. Third, weather forecasting. The changes in air pressure give important clues for weather forecasting. The air pressure is measured by an instrument called barometer. ओके, मैं बैरोमीटर की पिक्चर दिखा रहा हूं तुम लोगों को, कुछ देखो, ध्यान से समझ लो. Okay, sir. बैरोमीटर, okay, not this. See, actual barometer is this. Actual working of barometer. Now, I just tell you how it works. पहले इसको डाल दो ग्रुप में. सर आपकी फोटो नहीं दिखाई दे रही. क्या बात? अच्छा, ये प्रेजेंट नहीं हुआ क्या? रुको रुको, बैरोमीटर प्रेजेंट हुआ. ओके, शेयर दिस. ओके गाइस, नाउ प्लीज. अच्छा, हाँ हो गया. या नाउ देखो, दो तीन चीजें यहाँ नजर आ रही तुम लोगों को. एक वर्ड आ रहा है मरकरी, दूसरा नंबर आ रहा है 760 mm. ये 2 पॉइंट ध्यान रखना आपने जब समझाऊंगा तो, ठीक है? ओके, नाउ हाउ डज अ बैरोमीटर वर्क? सी, बैरोमीटर के अंदर क्या करते हैं. अच्छा, तुम मुझे एक बात बताओ, अगर मैं तुम्हें कुछ जेली दे दूं, जेली, इसके अंदर तुम्हें जेली भर रखी है और यहाँ पे एक खाली पाइप है, ये जेली है, खाली पाइप है बिल्कुल, और जेली नीचे तक भरी हुई है. अब मेरा क्वेश्चन दक्ष को जा रहा है. दक्ष, दिस क्वेश्चन इज टू यू. दक्ष. सर दक्ष नहीं है. दक्ष नहीं क्लास में? क्यों? कब से नहीं है? दक्ष ने मीटिंग छोड़ दी सर. सर वो लीव कर गया था बहुत पहले. सर वो आया तो था पर बार बार लीव ज्वाइन कर रहा था. हाँ सर. यस सर. ठीक है, ओके ओके ओके. अरे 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 अरे, सुनो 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 सुनो, एक बंदे ने बता दिया, 4 बंदों ने बता दिया, उस इंफॉर्मेशन में कुछ एडिशन नहीं होगा. ठीक है, ओके. तो दोस्तों, ओके, देन इन दैट केस माय क्वेश्चन इज गोइंग टू माही. माही, क्वेश्चन टू यू. यस सर. तो मैंने तुम्हें कहा कि मैं जेली दे दी तुम्हें, और मैंने तुम्हें 2 लकड़ी के, प्लाईवुड के 2 ऐसे फ्लैट सरफेसेस दे दी, और मैंने बोला कि माही, हाँ हेलो, हाँ मैम, दक्ष क्लास में नहीं है. सर आज क्लास में नहीं है मतलब? दक्ष क्लास में ज्वाइन किया था, उसके बाद निकल गया. तो मैं देख रहा हूँ काफी देर से उसने रीज्वाइन ही नहीं किया. एक बार चेक कर ले, साइंस का चैप्टर चल रहा है. नहीं वो मैं कर दूंगी, वैसे भी मैं बाहर हूँ, मगर बंदा वैसे कल एग्जाम है उसका मैथ का ही, मैं बात. तो उसको बोलो मैम जो भी डाउट्स वगैरह मेरे से पूछेगा क्लास में तो रहे कम से कम. हाँ जी जी बिल्कुल सर, मैं देखती हूँ क्या वजह है. जी. मैं भी देखती हूँ. सो सपोज करो हमने यहाँ पे एक तरफ राघव को खड़ा कर दिया, माही और राघव दोनों को दे. ये यहाँ खड़े हो गए भाई, ठीक, एक यहाँ खड़ा हो गया. अभी मुझे एक बात बताओ, ये थोड़ा गर्ल वाली फेस दे दिया मैंने, बॉय वाला दे दिया, ठीक. अब जब तुम इस पे खड़े होगे भाई, तो प्रेशर होगा ना, प्रेशर पड़ेगा ना इस पे. यस तो सर. ये जेली कहाँ जाएगी, किधर को जाएगी? सर क्या जेली? मैंने कहा यहाँ जेली भरी हुई है इसके अंदर. जेली समझते हो क्या होता है? ओए गवार, ओके सर. इससे खेलने के अलावा कुछ समझ में नहीं आता. सर जेली, जेली. जेली वाली जेली. ओके, सर जेली वो भरी हुई है यहाँ नीचे पे. जाएगी. सर एक और ये चीज ट्यूब, ये ना, एक मिनट, ये ट्यूब खाली है, इधर भर रखा है, पाइप भर रखा हमने बड़ा सा, इधर पूरा तुम खड़े हो गए इसके ऊपर, पूरा तुम खड़े हो, मतलब प्रेशर मार रहे हो तुम. जेली की किस डायरेक्शन में जाएगी? अच्छा एक चीज, सर, मैं डाउन. प्रेशर मारूंगा तो फिर जो दूसरा है उसके सर साइड वो से नीचे को निकलेगा जाएगी क्योंकि और वो मारेगा तो मेरे बट साइड से नीचे जाने की जगह नहीं है, नीचे तो बिल्कुल फ्लैट है वो तो नीचे तो कुछ दब सर नहीं. मैं बताऊं, सर पाइप से वो एयर निकलेगी. पाइप में घुस जाएगी. देखो जेली क्या करेगी दोस्तों, सुनो मेरी बात, सर, इस पाइप प्रेशर की का- वजह से और कोई रास्ता नहीं मिलेगा उसको, यहाँ घुसेगी, यहाँ घुसेगी. सर जितना अगर जितना पाइप भारी है, सपोज करो यहाँ सिद्धार्थ भी आगे खड़ा हो गया एक, तो सिद्धार्थ आगे तो और ऊपर तक चढ़ जाएगी. इधर से आके चलो सपोज करो मदिया खड़ी हो गई, ये और घुस जाएगी. जितना इस पर प्रेशर बढ़ता जाएगा, ये जेली पाइप में चढ़ती जाएगी. सर मुझे पता नहीं था वो चीज खोखली है. तो इसी प्रिंसिपल, हाँ खोखली है, इसी प्रिंसिपल को यूज करके एक चीज बनती है, इसको बोलते हैं बैरोमीटर. बैरोमीटर के अंदर यहाँ पे क्या करते हैं, जेली सर तो फिर सर अगर बहुत सारे लोग आए तो फट जाएगा ना जेली एयर प्रेशर की तक. मरकरी. नहीं, अबे फाड़ना थोड़ी है, मैं तुम्हें समझाना तुम्हें. मरकरी, सर मान लो मरकरी सर के अंदर, पता तो जेली तो पूरी मरकरी के फट अंदर जाएगी. ऐसे पाइप है. सुनो क्वाइट, मरकरी के अंदर पाइप है,
और जब एयर का प्रेशर इधर चढ़ता है तो इतना प्रेशर होता है अर्थ के किसी भी जगह पे कि यहाँ जो मरकरी है उसकी हाइट 760 mm तक पहुंच जाती है। इसी को अगर आप पहाड़ के ऊपर करते हो तो वहां एयर प्रेशर क्योंकि कम होता है, तो वहां जो एयर प्रेशर, ये जो इंडिकेशन, अच्छा यहाँ पर हम रीड कर सकते हैं, इसमें ना इसमें लगा के रखते हैं, नंबरिंग करके रखते हैं, इधर पार्टीशन करके रखते हैं 100, 200, 300, 400 ऐसे। तो जब हम हिल्स के ऊपर देखते हैं तो हिल्स पे थोड़ा कम हो जाता है, 540 mm हो जाएगा। तो बेसिकली एयर जितना प्रेशर मारेगी इस पे, ये इतना चढ़ता जाएगा। इस प्रिंसिपल को यूज करके साइंटिस्ट ने एक चीज बनाई एयर प्रेशर को नापने के लिए, जिसको बोला जाता है, दोस्तों मैं दोबारा से शेयर कर रहा हूँ, जिसको बोला जाता है बैरोमीटर। बैरोमीटर। कल को आपसे कोई पूछे लेकिन सर बैरोमीटर हमें की विल्सन फंक्शनिंग, सेक्टर में बैरोमीटर तो आया नहीं। अनुभव, बैरोमीटर की वर्किंग कोई पूछता है तुमसे, तुम लोगों को पता होना चाहिए, कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि सर बैरोमीटर ऐसे काम करता है, एयर प्रेशर मार रही है, अब मरकरी और का कहीं जा नहीं सकता, बर्तन तो सर कुछ ये नहीं कर सकता। पाइप ऊपर की साइड से ब्लॉक होता है या नहीं? हाँ ऊपर से ब्लॉक है, वो वैक्यूम होता है, बिल्कुल वैक्यूम रखते हैं उसके तो अंदर। फिर सर अंदर उसमें जब पानी तो जाएगा ध्यान तो रखना, हाँ उसमें यहाँ बिल्कुल पानी- एयर नहीं है इसके अंदर, अगर इसके अंदर एयर होती तो एयर भी नीचे चढ़ नहीं देगी इसको, अच्छा। यहाँ बिल्कुल वैक्यूम होता है, और वैक्यूम की वजह से ये मरकरी ऊपर चढ़ जाता है। ओके, सर वही डाउट था नाउ मेरा कि अनुभव के बाद हु इज गोना रीड नेक्स्ट? सर अनुभव के बाद माही माही प्लीज रीड। माही एक एक्टिविटी पढ़ देना, अच्छी एक्टिविटी है, टू शो दैट एयर एक्सर्ट्स प्रेशर। या Okay, sir. To show that air exerts pressure, take a thin gand with a lid and fill it approximately half with water. Remove the lid and heat the water till it boils. Remove the thin can from the flame using tongs and place the lid on the mouth of the tin can immediately. यार कैमरा क्यों नहीं ऑन कर रखा तुम लोगों ने? सिद्धार्थ, नियति, श्रेयस, अधिराज, सब लोग कैमरा ऑन करो। कैमरा कोई ऑफ नहीं रखेगा, माही कैमरा ऑन कर। क्लास में भी सीरियसली पढ़ाई करना, एग्जाम आ रहे हैं। Close the mouth of the tin can tightly and place it in the sink. Now pour the cold water on the tin can having warm water. We observe that when the cold water is poured into the tin, can the tin get slowly gets troubled. This is because the tin can was half filled with water and half with air. When the tin can it's heated, the air inside the tin can it's push out in the form of steam. When the tin can is closed and cool down, the stream inside it gets condensed to form water, thus reducing the amount of air inside. The pressure of air is more outside as compared to inside. That's why the tin gets troubled. This activity shows that air exerts the pressure. ओके बस ठीक है। ओके दोस्तों, तो क्या है, कुछ बहुत बड़ी बात नहीं, छोटा सा एक्सपेरिमेंट है। बेसिकली वो क्या कह रहा है कि आप टिन ले लो और टिन के अंदर आधा पानी डाल दो और आधा डाल दो अपना क्या बोलते हैं, एयर। तो ये वाटर है, ये एयर है, ठीक है। आप इसको हीट कर दो, जब हीट करोगे ना तो इसका प्रेशर जो हाई प्रेशर हो जाएगा, एचपी, क्योंकि एयर जितना हीट करते हैं उसका प्रेशर उतना ही बढ़ जाता है। और अच्छा प्रेशर है ऐसे, अभी इसके बाद जैसे गर्म कर दिया, अभी इसको लिड बंद कर दो, सील कर दिया, डालो ठंडा पानी, बर्फ डाल दो, तो एकदम ठंडा हो जाएगा। तो वाटर पे तो ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, वाटर तो ज्यादा कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता, एयर बिल्कुल कॉन्ट्रैक्ट हो, ठंडी हो जाएगी एयर, तो एयर विल कॉन्ट्रैक्ट एंड एयर विल बिकम लेस, तो अंदर का प्रेशर लो हो जाएगा। लो प्रेशर की वजह से जो हाई प्रेशर है, इसकी वजह से टिन जो है आपका क्रम्पल हो जाएगा, ऐसे अंदर की तरफ सिकुड़ जाएगा, क्योंकि बाहर की एयर, हाई प्रेशर एयर ने उसको दबा दिया। ओके
After Mahi, who is next? Madhya. Okay, Madhya, Sir, go ahead. देखो मैं क्यों नहीं आती, मैं पहले भी बोला है ना कि भूत प्रेत और मासूम बच्चे ऐसी कोई चीज नहीं होती, ये सब मन का दक्ष बहम आ है। गए। सर बाद में दक्ष आ गए। अब नियति को पता है मैं क्यों बोल रहा हूँ ये बात। ओके, दक्ष आ गया, गुड दक्ष ओके यार, दक्ष का चांस दे रहा हूँ मेरे को, 1 मिनट, दक्ष का चांस चला गया सर छोड़ शायद। के भाग गया क्या है? दोबारा से। दक्ष, यस रीडिंग का सर। चांस है आपका, यहाँ पे पढ़ो पॉइंट नंबर 5। यस सर। अच्छी अंग्रेजी में पढ़ना भाई, वो अमेरिकन स्लैंग मत मारना प्लीज, ओके सर। ठीक है ना? वो सिमिलरली व्हेन वी राइड बाइक्स अगेंस्ट द बैक, वो नहीं करना भाई, आराम से। चल यस सर, कहाँ से? पॉइंट नंबर 5, सिमिलरली व्हेन वी राइड बाइसिकल्स, Similarly, when we ride bicycles against the direction of wind, both against wind direction, or flying off kite against the direction of wind, we can feel the air pressure. दक्ष 1 मिनट रुकना, को समझा रहा हूँ। दोस्तों तुम देखो पिक्चर में दिखाते हैं, हिंदी पिक्चरों में, इंग्लिश में दिखाते हैं, टॉम क्रूज वगैरह की मैंने कई मूवी देखी है, उसमें अगर हीरो किसी का पीछा कर रहा है ना बाइक पे, तो वो ऐसे नहीं बैठता जैसे बुलेट पे बैठते हैं यहाँ आपके लोग, में देखा तो वो बिल्कुल नीचे हो जाता है, देखा तुमने? बिल्कुल नीचे हो जाता है, जितनी इसको स्पीड करनी है उतना वो नीचे होता जाता है। क्यों? क्योंकि अगर वो बॉडी को ऐसे रखेगा अपनी पूरी, तो पूरी एयर उसको रोक रही है, स्लो डाउन करेगी उसको, वो बिल्कुल नीचे कर लेता और है। सर वो अपना पैर ऐसे बिल्कुल सीधा कर ले तो और भी स्पीड बढ़ जाएगी। सीधा नहीं, मतलब सर बिल्कुल नीचे, ऐसे एक साइकिल ऐसे बिल्कुल नीचे से जाता। कम से कम बॉडी उसको रेसिस्टेंस मिलना चाहिए। दक्ष प्लीज कंटिन्यू, नेक्स्ट पेज। ओके, या दक्ष तेरा माइक में आ रहा है। ओके, ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, जब हम हवा के भर रहे हैं बैलून के अंदर, बैलून पूरा चारों हर तरफ से बराबर क्यों फैलता है? ऐसा क्यों होता है एक तरफ ज्यादा फैले? उसका कारण है कि एयर के जो मॉलिक्यूल है ऑलमोस्ट इनफाइनाइट है, बहुत सारे मॉलिक्यूल होते हैं एट एनी गिवन पॉइंट ऑफ टाइम। जितने मॉलिक्यूल टक्कर मार रहे हैं ना किसी पॉइंट पे, वो ऑलमोस्ट बराबर होते हैं, तो इसलिए बैलून आपका बढ़ता है। और हवा भरोगे और टक्कर मारेंगे तो ये और बड़ा हो जाएगा, और भरोगे तो और बड़ा होता है, वो कीप ऑन हिटिंग ऑन द वॉल। दक्ष काइंडली गो अहेड। दक्ष सर दक्ष बोल ही नहीं रहा। सर नेटवर्क इशू किसने लिखा है? दक्ष ने। ओके चल ठीक है, राइट। ओके नियति गो अहेड प्लीज। सर अभी मधिया की बारी है। हाँ मधिया, सॉरी मधिया। यस सर। अरे टाइम हो गया, रुक जा मधिया, 1 मिनट मधिया, कल देंगे चांस तुम्हें, ठीक है? ओके भाई लोग ध्यान रखो, कैमरा सबका ऑन चाहिए मेरे को, और बिल्कुल नेटवर्क इशू हो गया था, अब बोलिए सर। ठीक है दक्ष, कल पढ़ाऊंगा। दक्ष तेरा कल मैथ्स का एग्जाम है, कुछ पूछना है तेरे को मेरे से? कुछ क्वेश्चन तेरे को परेशान कर रहा हूँ? सर मेरे को ज्योमेट्री की एनसीईआरटी में परेशानी है और किसी में नहीं। परेशानी नहीं, क्वेश्चन बता, मैं अभी करके दिखाऊंगा। सर ज्योमेट्री का थर्ड क्वेश्चन 10.4 का रीड द क्वेश्चन। सर 1 मिनट। ओके गाइस, मैं इसका क्वेश्चन कर रहा हूँ, उसके बाद क्लास, हालांकि थोड़ा डिले भी हो जाए कोई बात नहीं, मैं मैनेज कर लेगा। हाँ सर दे रहा हूँ, जल्दी बोल। सर कौन सी एक्सरसाइज का? एक हाँ दक्ष तू बोल दे, उसको बाद बुक मिल गई, उसको जल्दी बता। सर 10 पॉइंट कुछ बोल रहा है। 10.4 ज्योमेट्री क्वेश्चन नंबर। सर उसका क्वेश्चन नंबर पढ़ दे भाई। सर क्वेश्चन नंबर 1 ओके पढ़ जल्दी। कंस्ट्रक्ट अ ट्रायंगल ABC गिवन M एंगल। सर एनसीईआरटी बुक का ही है। दक्ष तो पढ़ दे भाई, दक्ष पढ़ दे यार, अभी तो कुछ हाँ सर सही कह रहा था। सर देख लो एनसीईआरटी। सही कह रहा था। कंस्ट्रक्ट ट्रायंगल ABC गिवन M angle A equal to 60, M angle B equal to 30 and AB equal to 5.8 centimeter। देख सुन, ये M जो है ना, M ये साले बच्चों को कंफ्यूज करने के लिए करते हैं, मुझे गुस्सा आता है इस बुक वालों पे। M का मतलब होता है मेजर, यानी कि वैल्यू। सीधा नहीं बोल सकते एंगल A इतना है, एंगल B इतना है। हाँ बताओ कितना एंगल AB? हाँ सर एंगल A 60,
and sir angle B30. ओके देखो equals to 5.8. हाँ दे रहा हूँ ए बी एंगल A60 B30 और दूसरा सर ए तो बी तीसरा एंगल तो 90 का होगा। नहीं चाहिए 90। हाँ तीसरा ए बी कितना है सर AB है हमारा 5.8. देख भाई बहुत आसान है ये। हमेशा एक तो हमेशा रफ फिगर बनानी, हमेशा बनानी रफ फिगर। नाउ तुम्हें क्या करना, कुछ नहीं करना, यहाँ पे 5.8 की एक लाइन बना लो। बना लोगे कि नहीं बना लोगे? दक्ष दक्ष 60 डिग्री का एंगल बनाना आता है? सर आता है। ओके तो 60 डिग्री का एंगल बना के एक लाइन बना दो इधर 60 डिग्री। यस सर। यहाँ पे 30 डिग्री का एंगल बना के लाइन बना दो 30 डिग्री। ये दोनों लाइन एक जगह कट करेंगी। दैट इज योर पॉइंट सी एंड दिस इज योर ट्राइंगल ABC। लाइन एक एंगल दूसरा एंगल बन गया ट्राइंगल। इतना आसान। और सर ये क्वेश्चन 2 सर, जल्दी बोल। राइट एंगल triangle whose hypotenuse is 6 centimeter long and one of the leg is 4 centimeter long. ओके देखो ऐसा ये बनाना है तो इसका दोबारा से नाम ले दो ABC बना दो उसको। तो बोला कि ये एंगल 90 डिग्री, ये 6 है। ओके इसका तरीका क्या होता है, पहले 4 इंच की 4 की एक लाइन बना दो, इसको AB बोलो। 4 सेंटीमीटर बना लेगा दक्ष के नहीं? यस सर। 90 डिग्री का एंगल बना लेगा दक्ष के नहीं? बना लूंगा सर। ओके तो अब B पे जा और जितना हाइपोटेन्यूज दिया ना अपने कंपास में डाल, कंपास खोल, कंपास में डाल और B से उतने जितने डिस्टेंस है उसका आर्क मार। ये आर्क इसको कहीं ना कहीं पॉइंट पे काटेगा, वो C है ABC। लाइन 90 डिग्री एंगल, यहाँ से आर्क बन गया। थैंक यू सर। ठीक है गाइस, ओके बाय बाय गाइस, वी मीट टुमारो। इफ आई एम सेंडिंग सम वर्क प्लीज कंप्लीट, अदरवाइज आई विल नॉट लेट पीपल एंटर द क्लास नाउ। मैं थोड़े से क्वेश्चन भेजूंगा लेकिन करना जरूरी है। चलो बाय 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 बाय।